हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे टसिन DMR सिरप के बारे में। टसिन DMR सिरप एक सिनकेन कंपनी का ब्रांड है। बात करते हैं इसके यूजेस की। दोस्तों, अगर आप लोगों को भी खांसते में बलगम आ रहा है या फिर आप लोगों के नाक से पानी चल रहा है या खांसते खांसते एकदम ठसा सा लग जाता है, ऐसी कंडीशन में आप लोग टसिन DMR सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। और बात करते हैं इसके यूजेस की। एडल्ट व्यक्ति में यानी कि वयस्क व्यक्ति को आप ये 2-2 ढक्कन सुबह और 2 ढक्कन शाम को गुनगुने पानी के साथ दे सकते हैं। 2 से 3 दिन में बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय।